ये गाय बहुत मेहनत करके जमीन में एक गड्ढा खनती है, फिर उसमें एक सेब का पेड़ को लगा देती है और फिर उसमें पानी डालती है। सेब का पेड़ बहुत बड़ा हो जाता है। तभी एक दिन पेड़ के पास एक बंदर आता है और पेड़ को काट कर नष्ट कर देता है। गाय यह सब देखकर रोने लगती है और पुलिस को फोन कर देती है। पुलिस आती है। गाय पुलिस वालों को सारी बातें बता देती है और पुलिस गाय की बातों को मान लेती है और बंदर को पकड़कर ले जाते हैं। ये क्या इस मेहनती गाय के लिए एक लाइक तो बनता है।